हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल प्रीगो बर्ड्स। मैं आप सभी का अपने चैनल प्रीगो बर्ड्स में स्वागत करता हूं। और आज मैं फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आया हूं। आज का हमारा जो वीडियो होगा, इसमें हम ग्रीन वेजिटेबल्स के बारे में कुछ बातें करेंगे कि हम अपने बजीज़ को ग्रीन वेजिटेबल्स में क्या क्या दें और इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं। उससे रिलेटेड मैं कुछ बातें आपके साथ शेयर करूँगा। वैसे मैं कोई एक्सपर्ट तो नहीं हूँ फ्रेंड, फिर भी जो कुछ मैंने अपने एक्सपीरियंस से सीखा हुआ है मैं आपके साथ शेयर करता हुआ चलूँगा। तो मुझे जब भी टाइम मिलता है, मैं जब भी फ्री टाइम में होता हूँ, मैं अपने बजीज़ के साथ टाइम स्पेंड करता हूँ। तो आज भी मुझे टाइम मिला है तो मैं एक वीडियो बना रहा हूँ। तो मैंने सोचा उससे कुछ बातें आपके साथ शेयर करता रहूँ, क्योंकि मैं एक नेचर लवर हूँ, मैं एक हॉबीस्ट हूँ। तो मुझे इन लोगों के साथ टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता है। तो मैं अपने दोस्तों के साथ भी सोचता हूँ कि इसको शेयर करता चलूँ और वीडियो को बनाता चलूँ। तो ये हमारा आज का वीडियो है। तो हम ग्रीन वेजिटेबल्स में अपने बजीज़ को जो दे सकते हैं, जैसा कि हम सभी जानते हैं कुछ कुछ बातें, कि स्पिनच है, पालक जिसको बोलते हैं हम लोग, तुलसी के पत्ते हैं, मेथी के पत्ते हैं, और वाटर स्पिनच जिसको बोलते हैं, कलमी साग, वो दे सकते हैं। तो ये सभी ग्रीन वेजिटेबल्स है जो हम अपने बर्ड्स को दे सकते हैं। इसके दो फ़ायदे होते हैं। एक तो बजीज़ हेल्दी रहते हैं और वो इसको खाने में उनको अच्छा भी लगता है, वो उनके लिए एक फ़न होता है, वो मज़े करते हैं इसको खाकर। वैसे तो ये सीड ईटिंग स्पेसीज़ हैं, कह सकते हैं आप। इनकी 50 से 60% जो डाइट होती है वो सीड पर ही डिपेंड करती है। ये अधिकतर अपना खुराक जो है वो दानों से ही लेते हैं और उनसे ही इनको मिलता है। लेकिन फिर भी इनको ग्रीन वेजिटेबल्स देते रहने से ये एक्टिव रहते हैं। जितने भी विटामिन्स और न्यूट्रिशनल जो बैलेंस है इनका, वो बना रहता है। तो सप्ताह में या वीक में चेष्टा करें, कोशिश करें कि 2 दफ़ा या 2 बार इनको ज़रूर ग्रीन वेजिटेबल्स दें। तो इनका वैसे मूड भी अच्छा रहता है, खा के मज़े से खाते भी हैं, और उसके साथ साथ इनका न्यूट्रिशनल जो बैलेंस है वो भी बना रहता है। ग्रीन वेजिटेबल से इनको विटामिन्स, मिनरल्स और भी आयरन का जो भी सप्लीमेंट है ये नेचुरली इनको मिल जाता है। और एक बात मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, कि इनको कभी भी बॉइल्ड ग्रीन वेजिटेबल्स ना दें, या कोई भी सब्ज़ी इनको बॉइल्ड करके ना दें। इनको डायरेक्ट ग्रीन या रॉ जो होता है वही इनको दें, वही इनको प्रोवाइड करें, और फ्रेश ग्रीन वेजिटेबल्स दें। ठीक है, तो यही कुछ बातें थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहा था। और ये देख सकते हैं आप, मेरे कुछ बजीज़ हैं जो हैंड रेज्ड हैं और हैंड टेम्ड हैं, आप कह सकते हैं। तो मैं एक वीडियो बनाया और आपके साथ शेयर किया। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। आप पूरा वीडियो देखिएगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल पे आप जुड़े रहिएगा, ताकि मैं इन फ्यूचर और भी नए नए वीडियो और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाता रहूं और आपके साथ शेयर करता रहूं। और आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वो ना भूलिएगा, क्योंकि मैं और भी चाहता हूँ अपने नॉलेज को आपके साथ शेयर करना, और मैं और कुछ भी और सारी चीज़ें भी सीखना चाहता हूँ। तो थैंक्स फ्रेंड्स फॉर वाचिंग, स्टे ट्यून विथ मी and with my channel and keep watching. Thanks friends, thanks a lot.